This poem is dedicated to all not so intellectual group. Words are sheer translation of the beats of my heart and heats of my emotion. Do listen till the end to understand the message I want to send. बेटी विदा हो गई, माँ के माथे की शिकन अब कुछ कम सी हो गई, पर पिता ने उसके याद में, उसके फिक्र में, उसके इंतज़ार में, उसकी मोहब्बत में करवटें आज भी बहुत बदली। एहसास ही न हुआ कि कब वो मीठी से प्यार पैरों की थाप पायल की आवाज़ में बदल गई। मानो जैसे कल की बात हो, वो भाई से लड़ना झगड़ना, वो दोस्तों के साथ हंसी ठिठोले करना, पूरे घर में कपड़ों का ढेर लगाना और फिर शाम में कहना, पहनूं क्या, आप कुछ नया दिलाते कहाँ हो। बेटी बड़ी हो गई, पर क्या विदा भी हो गई। घर की रौनक तो बेटा बेटी दोनों होते हैं, बट वो आवाज़, वो नखड़े, वो जिद, वो गुस्साना और फिर थोड़ी देर बाद प्यार बरसाना तो सिर्फ बेटियों की ही फितरत होती है। बेटी अब विदा हो गई। बेटी विदा होना is not a patriarchal thing which the feminists want to sing. It's a journey, not a मजबूरी, जिसे पूरी करनी है, बहुत ज़रूरी है। Do not know why there is so much hype to this vidai, cause my world is not gonna end, nor I'm going to die. It's a phase where dreams need to be chased. It's a beginning of a new inning. हम विदा होते हैं, पर पिता के घर से नहीं, अपने बचपन की बेबाक अल्हड़ता से। हम अब बगिया के एक प्यारे फूल ही नहीं, उसे सींचने वाले एक माली बन गए। चित्रकार के अब हम केवल खूबसूरत तस्वीर नहीं, अपनी जिंदगी के कहानी के सूत्रधार बन गए। चार दीवारें तब भी थीं, चार दीवारें अब भी हैं, पर अब उनकी सुंदर काया ही नहीं, अब उनकी एक मजबूत छाया बन गए। विदा बेटे भी होते हैं, माथे की शिकन तब भी कुछ कम होती है, उनके भी याद में, फिक्र में, इंतज़ार में, मोहब्बत में करवटें बदली जाती हैं। विदा हम सब होते हैं, अपनी मासूमियत से, अपने बचपने से, अपनी अल्हड़ता से, अपनी बेबाकियत से। It's an ongoing process which needs to be addressed, not with sympathy, but with responsibility of spreading positivity in the mindset of society with pure sensitivity.